स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में यहाँ पर आप देख रहे हैं कि शिक्षण मंत्री दीपक जी केसरकर जो है पत्रकारों को संबोधित कर रहे हैं और यहाँ पर उन्होंने दो चीज़ें कही है एक चीज़ सबसे पहली बात जो कह रहे हैं टप्पावाड़ को लेकर साथ ही साथ वो दूसरी बात यहाँ पर रख रहे हैं जूनी पेंशन को लेकर तो दो बड़ी बड़ी बातें उन्होंने यहाँ पर बताई कि दोनों सभागृहों में जिसकी घोषणा हो चुकी है और एक ज एक जून 2024 से जो है टप्पा वार्ड दिया जाएगा तमाम स्कूलों को जो भी इसमें जो भी पात्र स्कूली या संच मान्यता में जिनके नाम आते हैं बीस परसेंट चालीस परसेंट साठ परसेंट और साथ ही साथ जूनी पेंशन की बात भी जो है सरकार सकारात्मक है इस तरीके से यहाँ पर वो बता रहे और मुख्यमंत्री को लेकर इसके विषय में चर्चा चल रही है और सबसे बड़ी अपडेट यही है कि इन्होंने यहाँ पर घोषणा कर दी है इस वीडियो के माध्यम से कि एक जन एक जून 2024 से जो है एक जनवरी 2024 से ना देते हुए एक जून 2024 से जो है टप्पा अवार्ड दिया जाएगा और साथ ही साथ जूनी पेंशन को लेकर भी यहाँ पर सरकार सकारात्मक है इस तरीके से वो अपनी बातों को रख रहे इस वीडियो के माध्यम से हम आप जो भी है तफसील से चीज़ों को जान लेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो बेहतर लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए तो आइए जानते हैं दीपक जी केसरकर कर इन्होंने क्या कहा है शालेय शिक्षण दृष्टि ने दोन महत्वाचार घोषणा या अधिवेशना दोन ही सभागृहा है विशेषतः टप्पा अनुदान हि जी मगनी होती तर या मागणीवर सरकार सकारात्मक आहे आणि त्याच्यामुळेच डिसेंबर महिन्यामध्ये आम्ही जो हप्ता देणार आहोत हा जूनपासून मिळणार आहे त्याच्यामुळे टप्पा अनुदान की जूनपासून वितरित करण्याचा निर्णय हा शासनाने कॅबिनेटमध्ये केलेला आहे आणि त्याची घोषणा आज दोन्ही सभागृहामध्ये झालेली आहे माझी खात्री आहे की टप्पा अनुदानावरचे सर्व शिक्षक या निर्णयामुळे निश्चितपणे आनंदी झालेले असतील आणि त्याच्याबरोबरच जे शिक्षक जुन्या पेन्शनसाठी नेहमी आग्रही राहिलेले आहेत त्यांच्या सुद्धा मुख्यमंत्री महोदयाने लवकरच त्यांच्याबरोबर बैठक घेऊन याच्यामध्ये सकारात्मक चर्चा करण्याचं मान्य केलेलं आहे त्याच्यामुळे शिक्षकांच्या दृष्टीने हे अधि अधिवेशन अतिशय लाभदायक ठरलेलं ला आहे याची मला खात्री आहे